आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। ये मेरा बहुत ही खूबसूरत एक एडेनियम का प्लांट है। इसके कलर बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन अभी ये प्लांट ख़राब हो रहा है। इसकी जड़ें सड़ रही है। ये असल में विंटर में ही ख़राब हो रहे थे, मैंने उस वक्त ध्यान नहीं दिया। तो अभी इसको वहाँ से कट करके हटाना होगा। अगर नहीं हटाएंगे तो ये पूरा प्लांट धीरे धीरे ख़राब हो जाएगा। इसको बचाने के लिए ये काम करना बहुत ज़रूरी है। ये प्लांट काफ़ी बड़ा है। इसका कोडेक्स लगभग ख़राब हो चुका है, पूरा ही हटाना ही होगा काट के। अगर छोड़ देंगे तो पूरा प्लांट मेरा ख़त्म हो जाएगा। इसमें कलियाँ भी आ चुकी हैं। तो इसका ट्रीटमेंट शुरू करते हैं, चलिए।